हमने पेशेंट को एग्ज़ामिनेशन किया है और उसमें ये पता चला है कि पेशेंट के नेक में और लोअर बैक में पेन है। सो सर्वाइकल और लंबार दोनों जगह पे उनको कायरोप्रैक्टिक बोन एडजस्टमेंट की ज़रूरत है। तो इस तरह से हम पेशेंट को कायरोप्रैक्टिक नेसेसरी एडजस्टमेंट करेंगे तो उनको इन दोनों तकलीफ़ों में काफ़ी रिलीफ मिल सकता है। एकदम गर्दन ढीला रखिए। हाथ ऐसा रखिए, बस एकदम ढीला रखिए। एकदम ढीला रखिए। गर्दन काफ़ी स्टिफ है। गर्दन काफ़ी स्टिफ है। हाथ जो है ना गर्दन में ऐसे लॉक कीजिए। हाँ, ऐसे रखिए। ढीला रखिए बदन, मैं खींचूंगा आगे। ढीला रखिए, ढीला रखिए बदन, एकदम ढीला रखिए। अच्छा, ठीक है, छोड़िए अभी। हाथ ऐसे रखिए। हाँ, ये ढीला रखिए। पूरा मुड़ता है। हाँ, नहीं मुड़ता है। ढीला रखिए, ढीला रखिए। कमर एकदम ढीला रखिए। गर्दन ऐसी रखिए, गर्दन ऐसे, ये ऐसे, ऐसे। एकदम ढीला रखिए, एकदम ढीला रखिए। ठीक है, दो साइड में देखिए। ढीला रखिए, एकदम ढीला रखिए गर्दन, एकदम ढीला। तकलीफ होता है पैर ना? ढीला रखिए, ढीला। बदन थोड़ा हिला के देखिए।